ब्लॉक नहीं, इग्नोर करना सीखो, वरना तुम्हारी कामयाबी कैसे देखेंगे वो लोग। भूख लग रही थी ना। हे भगवान, मुझे कुछ दे ना दे, लाइफ में कोई टेंशन नहीं है, बस मेरी माँ को एक सुंदर सुशील दामाद मिलना ही चाहिए। दीदी मैं साली पहचानी नहीं कभी तो जाने। बोल ब्रेकअप। ब्रेकअप। दिया। अबे साले पठान। हाँ भाई। सिर्फ 10-12 लुखे लोग को ठोक कर डॉन नहीं बनाओ, अपन ने जिन जिन को मारा है वो सब डॉन ही थे।